वारडॉप नगर सिविल अस्पताल के एक बड़े लापरवाही अगुआ यहाँ लाखों रुपया के वेंटिलेटर मशीन कबाड़ में पड़े हैं। गंभीर मरीज जब यहाँ पहुंचते तो वो मेडिकल कॉलेज रेफर कर दे जाते। असल में रखरखाव नहीं हो पाई। इस रखरखाव के अभाव में लोगों को ये सुविधा नहीं मिल पाते। आप मतलब बता दें कि कोविड के बेरा जब स्थिति बिगड़े रही से वो समय ये मशीन उपलब्ध यहाँ कराए गए रही से फिर ओकर बाद एक जो रखरखाव नहीं हुई। अब ये पूरा जो ने कबाड़ में बदलत जाते। नतीजा ये कि जन लोगन यहाँ गंभीर लोगन पहुँचते ओला एक सुविधा नहीं मिल पाते, लोगन ला रेफर कर दे जाते। तो एक बड़े लापरवाही है। करोड़ों रुपया खर्चा करे जाते स्वास्थ्य सुविधा के नाम में, फिर रखरखाव नहीं हो के स्थिति ये मशीन अब कबाड़ में बदल गए है।